ये 32 इंच का पैनल आया अपने पास रिपेयरिंग के लिए। इसमें CKV लाइन को कट करना रहता है। जैसे लाइनिंग आ रहा है, पैनल ब्लैंक है, विंडो डिस्प्ले है ना, एक सिंगल लाइन आता है, उसके लिए CKV लाइन। इसमें MI का पैनल है, इसमें MI में बहुत ही शॉर्ट में इधर अलग से ट्रैक दिया रहता है C शॉर्ट के पैनल पे, तो इससे आप आसानी से ट्रैक कट करके भी जोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता। इसमें बहुत ही ईजी दिया रहता है। इसका CKV लाइन 3 जगह दिया रहता है। अगर पहले काटने से आ जाता है तो ठीक है। MI के 32 इंच पैनल को ब्लैंक है तो